दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूँ खांसी को दूर करने का ऐसा रामबाण इलाज जो शायद आप नहीं जानते होंगे। जी हाँ, खांसी को दूर करने का इलाज। दोस्तों सबसे पहले आपको शहद 2 चम्मच, शहद में 1 चम्मच नींबू या अदरक का रस मिलाकर दिन में 2 से 3 बार जरूर पिए। अदरक पानी में चम्मच बारीक कटा अदरक और 1 चम्मच सूखा पुदीना डालकर उबाले। ठंडा होने के बाद इसमें शहद मिलाए। अब इस मिश्रण को रोज 1 चम्मच करके पिए। काली मिर्च 1 कप गर्म पानी में 1 चम्मच काली मिर्च पाउडर और 2 चम्मच शहद मिलाए। रोज 1 से 2 बार इस चाय को जरूर पिए। हल्दी, जी हाँ हल्दी, दूध में हल्दी पाउडर मिलाकर रोज दिन में या रात में इसका सेवन करें। गुड़ को पीसकर उसमें आधे प्याज के छोटे टुकड़े जरूर मिलाएं और उसको दिन में 2 से 3 बार जरूर खाएं। दोस्तों आज के लिए बस इतना ही था, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में।